आपको ये बात जान के यकीन नहीं होगा कि हमें खर्राटे क्यों आते हैं। देखो, नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारे नाक और मुंह से होते हुए गले तक जाती है और फिर विंड पाइप से होते हुए हमारे सीने तक जाती है। अब होता क्या है कि जब हम जागे होते हैं तब हमारे शरीर की हर एक मसल अच्छे से काम कर रही होती है, कोई भी मसल्स रिलैक्स कंडीशन में नहीं होती है। पर जब हम सोते हैं तब हमारे मसल्स रिलैक्स कर रहे होते हैं। इसकी वजह से जहाँ से हवा जाती है वो जगह थोड़ी सी सिकुड़ जाती है। अब ये होगा कि जब हवा अंदर आएगी तब वह जगह कम होने की वजह से हमें खर्राटे आने लगते हैं।